दुनिया में ऐसे कई सिंगर हैं जिन्हें लोग काफी ज्यादा पसंद करते हैं, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी वीडियो दिखाने वाले हैं जिसमें लोग अपनी फेवरेट सिंगर पर नोटों की बारिश कर रहे हैं। यह वीडियो गुजरात के अहमदाबाद का है, जहां सिंगर उर्वशी रदादिया गाना सुना रही हैं। तुलसी निभा के इस फंक्शन के दौरान सिंगर उर्वशी के ऊपर उनके फैंस कैसे नोटों की बारिश कर रहे हैं, वो भी कुछ नोट नहीं बल्कि बाल्टी भर भर के। आपको बता दें कि उर्वशी को गुजराती लोग काफी ज्यादा पसंद करते हैं। कितना पसंद करते हैं वो तो आप इस वीडियो में देख ही सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।